देखिए ये आपकी ग्रेसफुल इंग्लिश प्री प्राइमर की बुक है। ओपन करिए आप इसको पेज नंबर 22 पर। ठीक, आज फोनिक साउंड ऑफ आई आपको स्टडी करना है। तो पहले मैं आपको बता दूं कि जो ये स्मॉल आई है, यानी आई फॉर आइसक्रीम, बेटा जैसे छोटी ई से इमली होती है ना, इसका साउंड वही छोटी ई से इमली वाला है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं आपसे कहूँ HILL, तो आप कहोगे हिल, क्योंकि बीच में आई आया है। अब इसमें समझिए क्या करना है। देखिए ये दिया हुआ है आपको बीच में ब्लैंक। ठीक, सब में पहले आप आई फिल कर दीजिए, स्मॉल आई आप सब में फिल कर दीजिए। ठीक, अब इसको रीडिंग करिए तो देखिए कैसे छोटी ई यानी आई का साउंड कैसे आता है। देखिए ZIP जिप, HILL हिल, क्या मैंने कहा HILL, 2 बार L है, LL हिल, PIN पिन, FISH फिश। फिर से एक बार देखिए ZIP जिप, HILL हिल, PIN पिन, FISH फिश। ठीक, अब क्या करना है। देखिए यहाँ पे कुछ फिगर्स बने हुए हैं, ये देख रहे हैं, ये हिल है। जो छोटे पहाड़ होते हैं उनको पहाड़ी हिंदी में कहते हैं और इंग्लिश में हिल। बड़े पहाड़ माउंटेन होते हैं और छोटे पहाड़ हिल। ये क्या बनी देखो, आप जानते हो बेटा, फिश। ये जिप है, आपके जैकेट में लगा है जिप। ये पिन है। ठीक है, अब मैच करना है। ZIP जिप, जिप कहाँ है देखिए, जिप यहाँ है, इसके सामने ये रेड डॉट है, इस रेड डॉट को जिप से आप ऐसे मैच कर दीजिए। HILL हिल, मैंने भी बताया ना हिल क्या है, ये हिल है, स्मॉल माउंटेन जो है हिल है, तो आप इसको ऐसे मैच कर दीजिए। फिर PIN पिन, ये पिन है, आप पहचान रहे हैं बेटा, ये मैच कर दीजिए। FISH फिश, यहाँ फिश बनी है, मैच कर दीजिए। बार रीडिंग कर लीजिए। ZIP जिप, HILL हिल, PIN पिन, FISH फिश। अब सिंगल लाइन जरा और आप रीडिंग करिए, आई का कंसेप्ट और क्लियर करिए। DILL दिल, FILL फिल, HILL हिल, KILL किल, MILL मिल, PILL पिल। ठीक है, एक बार और। DILL दिल, FILL फिल, HILL हिल, KILL किल, MILL मिल, PILL फिल। बेटा ये तो आपको बुक में करना है, और दिल से पिल तक ये आपको कॉपी में राइटिंग करना है। नेक्स्ट लाइन, CLKG द नेक्स्ट लाइन। IN इन, BIN बिन, CHIN चिन, PIN पिन, SIN सिन, TIN टिन, WIN बिन। एक बार और। BIN बिन, CHIN चिन, PIN पिन, SIN सिन,
TIN tin, WIN wind. Now LKG, see the next line on the same page. IP ip, DIP dip, HIP hip, LIP lip, SIP sip, TIP tip, ZIP jip, IT it, BIT bit, FIT fit, HIT hit, KNIT knit, PIT fit, SIT sit. अब ये बार बार रीडिंग करिएगा आप लोग और राइटिंग भी करनी है आप लोगों को. ओके, थैंक यू.